ड्रंक एंड ड्राइव टेस्ट। बंदा नामक एक गांव था। वहां की एक खासियत थी, वहां के लोग सोट मल्लार ज्यादा ही शराब पीते थे और उस गांव में एक नागू नाम का व्यक्ति रहता था। वो एकदम सोट मल्लार था। वो सुबह उठते ही शराब से मुंह धोता था और शराब ही पानी जैसा पीता था। ऐसे ही एक दिन खूब शराब पीकर गाड़ियां चला रहे हैं करके वहां एक्सीडेंट बढ़ गए, इसलिए बंदा में एक चेक पोस्ट लगाते हैं। उस गांव के एसआई गोवर्धन रात के समय ड्रंक एंड ड्राइव पर टेस्ट करना शुरू करते हैं। ऐसे ही रात में पीकर गाड़ी चलाने वालों को पुलिस पकड़कर अरेस्ट करने लगे। कुछ देर बाद नागू भी फुल शराब पीकर गाड़ी चलाकर लहराते हुए आकर पुलिस की जीप को टक्कर मारता है। वो देख पुलिस उसे पकड़ते हैं। तब नागू पुलिस से, मेरे प्राण दाताओं, तुमको हाथ जोड़कर नमस्कार। अगर आप लोग नहीं पकड़ते तो मैं आगे जाकर शायद तालाब में गिर जाता, इसलिए मैं आप लोगों को धन्यवाद नहीं बहुत धन्यवाद। लव यू मेरे लिए चेक पोस्ट लगाए। गोवर्धन, अरे हाँ सर, आप जैसे मल्लारों को रोककर ऑटोग्राफ लेते करके ये चेक पोस्ट लगाए हमने। नागू, किस जमाने में हो सर? अभी ऑटोग्राफ का जमाना नहीं है, अभी तो सेल्फी का जमाना है। मेरी जान बचाने की खुशी में अरे सब लोग आइए मिलकर एक सेल्फी लेते हैं सर। ये सुनकर गोवर्धन का माथा गर्म होता है और वो सब जन मिलकर नागू की जमकर धुलाई करते हैं और पुलिस स्टेशन लेकर जाते हैं। अब सुबह नशा उतरने के बाद नागू, सर पीने वाले को मारना गलत है, उस पर अन्याय मत करो सर। आपको पैसा चाहिए, क्या चाहिए बताओ, मैं लाकर देता हूँ सर। कौन सा पियक्कड़ किस रास्ते पर मिलेगा, किस गली में मिलेगा, वो कहाँ से पीकर आते हैं सर, पूरी जानकारी मेरे पास है, मैं आपको बता सकता हूँ सर। आधा आधा बांट लेंगे सर, ऐसा कहता है। ये सुनकर एसआई, क्यों रे, रात में जो धुलाई हुई तेरी शायद कम हो गई, हमसे ही डीलिंग करता है क्या? ये चेक पोस्ट तुम्हारी भलाई के लिए ही लगाया गया है, ऐसा कहता है और 4 फटके लगाता है और उसे कोर्ट में ले जाता है। अब कोर्ट नागू को सिटी में 15 दिन ट्रैफिक को कंट्रोल करने की सजा देती है। उस कारण 15 दिन बगैर शराब पिए ट्रैफिक को कंट्रोल करने का काम करता है। 15 दिन होने के बाद एक दिन चेक पोस्ट पर पुलिस लोग खड़े थे, वहां पर एक भी लोग पीकर नहीं आए। ये देख एसआई अपने कांस्टेबल से कहता है, ये क्या देख रहा हूँ मैं, गांव वाले सुधर गए हैं लगता, एक भी लोग पीकर नहीं आया, ना पैदल ना गाड़ी से। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, किसी के पास शराब की बास भी नहीं आई, क्या बात हो सकती है? नागू फुल पीकर पैदल चलकर आता है और एसआई से कहता है, नागू, क्या बात है सर, फुल डाल लिया मैं, पकड़ दे क्या? मैं पैदल हूँ, गाड़ी पे नहीं आया। दम है तो पकड़ के दिखा गोवर्धन, पकड़े तो दारू छोड़ देता मैं। दम है तो पकड़ ले गोवर्धन। आज से तुम मुझे नहीं, किसी को भी नहीं पकड़ सकते, अरेस्ट भी नहीं कर सकते, ये मेरा चैलेंज है, कहकर चला गया। ये देख गोवर्धन, कुछ तो गड़बड़ है, ये कुछ उल्टा सीधा कर रहा है लगता है, इसे फॉलो करो, पता चल जाएगा ये क्या कर रहा है। ठीक है कहकर कांस्टेबल अगले दिन से सुबह ही नागू का पीछा करता है। दिन भर यहां वहां पीकर वो शाम को एक बार में जाकर बैठता है। बार में पीते हुए नागू कहता है, हम लोगों के कारण सरकार चल रही है और ये पुलिस वाले हमें ही लूटना चाहते हैं, इसके लिए हमें एकजुट होकर रहना चाहिए। इसीलिए मैंने अपना पैसा बचाने के लिए एक शॉर्टकट रास्ता बनाया है। एक रास्ते से जिस दिन गए दूसरे दिन उस रास्ते से नहीं जाने का तुम्हारे लिए नया रास्ता बनाया है, इसलिए तुम लोग मुझे 100 रुपया टैक्स देंगे, ठीक है ना? वैसे ही आज हम इमली के पेड़ वाले रास्ते से जाएंगे, ठीक है? सावधानी से जाओ मेरे प्यारे ड्रिंकर्स। ये सुन वहां बैठे सब बेवड़े ओके करके चिल्लाते हैं। इन सब का वीडियो बनाकर कांस्टेबल गोवर्धन को भेजता है। ये देख तुरंत गोवर्धन इमली के पेड़ वाले रास्ते पर ठिया जमाता है, पर उस रास्ते पर कोई नहीं आया और ना ही कोई आ रहा था। ये देख सभी मल्लार चेक पोस्ट वाले रास्ते पर पुलिस ना होने से उस रास्ते से गांव में आ जाते हैं। अब थोड़ी देर बाद नागू डोलते हुए पुलिस के पास आता है और उन्हें, नागू, क्यों सर, हमारे लोग नहीं मिले क्या सर?
नहीं मिलते सर, आपको नहीं मिलते। तुम्हारे कांस्टेबल को सुबह मैंने देख लिया था सर। शराब पीने के बाद ही मेरा दिमाग फुल चलता है सर, ये भी तुम्हें पता नहीं है क्या सर? ऐसा कहता है गोवर्धन। अबे बेवड़े, तू कोई महान काम कर रहा है क्या? पर तू ऐसा करके पिए हुए लोगों की जिंदगी से खेल रहा है। अबे दोनों मिलकर शॉर्टकट बोल के कचरे से जाओ मत, सांप बिच्छू काटेंगे ना तो जान से हाथ धो जाओगे। मेन रोड पर ही हेलमेट लगाकर स्लो जाओ। इतना क्यों, घर में जाकर पियो, कुछ टेंशन ही नहीं रहता ना। हट तुम्हारी छी झंड जिंदगी। बेमतलब ही ट्रांसफर मेरा इस गांव में किए, पागल साले सब मल्लार है, मेरी किस्मत ही खराब है। ऐसा कहकर गोवर्धन अपने कांस्टेबल के साथ वहां से चला गया। उसके बाद अब से रोज गोवर्धन अपनी टीम के साथ चेक पोस्ट पर रहना बंद कर दिया।